इधर हथौड़ी से अमनौर पथ के क्षतिग्रस्त पुल के पुनः निर्माण और बोखारा में निर्माणाधीन सड़क को जल्द से जल्द पूरा करने की मांग करते हुए गरीब जनशक्ति पार्टी ने सोमवार को खुदीराम बोस स्मारक स्थल से आक्रोश मार्च निकाला। साथ ही कलेक्ट्रेट में प्रदर्शन किया। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष विकास कृष्ण ने कहा कि इन मांगों पर प्रशासन ने ध्यान नहीं दिया तो क्षेत्र की जनता सड़क पर उतरने को मजबूर हो जाएंगे। आज हम लोग आक्रोश मार्च निकाले हैं कि औराई जो हथौड़ी से जाती है रास्ता उसमें और अमनौर जाती है उसमें एक पुल जर्जर है। पुल टूटा हुआ है जिसके कारण 5 किलोमीटर घूम करके आम जनता को आना पड़ता है, परेशानी हो रही है। आज से 6 महीना पूर्व वहाँ के स्थानीय लोग मिलकर के अनशन किए हुए थे, लेकिन कुछ पदाधिकारी और भारतीय जनता पार्टी के जो जिला अध्यक्ष है महोदय जा करके इन लोगों को छल के साथ अनशन तोड़वा करके आश्वासन दिए थे कि 18 तारीख से इन लोगों का पुल का काम चालू हो जाएगा, लेकिन 6 महीना बीतने के बाद पुल का काम चालू नहीं हुआ है। उसी पुल के काम को चालू करवाने के लिए, पुल की मरम्मत करवाने के लिए, रास्ता को खुलवाने के लिए हम लोग आज जिलाधिकारी महोदय का घेराव कर रहे हैं और हम लोग मांग कर रहे हैं कि हथौड़ी से अमनौर जाने वाली जो रास्ता है उसको बनवाया जाए और आम जनता के सुविधा के लिए उसको चालू किया जाए।